साथियों, आज मेरी बहन पड़ोसन के घर जाती है, तभी उसकी नजर पड़ोसन के बेडरूम पर पड़ती है तो उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं और पड़ोसन की बताए बिना अपने घर आ जाती हैं और सोचती है कैसे बनाई होगी, मैं भी बना कर देखती हूँ। तभी हम दोनों बहन मिलकर घर को सजाने के सारा सामान इकट्ठा कर लेते हैं और उसको सही जगह पर लगाना शुरू करते हैं। साथियों, सभी सामानों को सही से सजा दिए, अब दीवारों को सजाने के लिए कुछ सामानों का इकट्ठा करना है और उसको भी सजा लेते हैं। साथियों, बनकर तैयार होने वाला है। इसे देखने से पहले जो भी अपनी माँ से प्यार करते हैं वो वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।